3-in-1 USB चार्जिंग केबल। ये चार्जिंग केबल है दोस्तों, इसमें 3 मोबाइल एक साथ कनेक्ट होते हैं। टाइप सी, V8 और आईफोन भी इससे चार्ज होता है और वन टाइम 3 मोबाइल कनेक्ट हो जाती है इस पर। मेरे पास आईफोन नहीं था इसलिए मैंने आईफोन कनेक्ट नहीं किया है, वरना आईफोन भी इस पर चार्ज होता है। मार्केट में अवेलेबल है, ये 200 रुपये तक मिल जाती है। एक ही चार्जिंग केबल से 3 मोबाइल आप चार्ज कर सकते हैं और क्वालिटी में बहुत ज़बरदस्त है, मस्त क्वालिटी इसकी। और इसमें लाइट का भी फंक्शन है, लाइटिंग भी जो कि आप देख रहे हैं। जैसे आप उधर USB कनेक्ट कर दिए, इसमें लाइट ऑटोमेटिकली जलना शुरू हो गई। और कनेक्ट करने के बाद इसमें चार्जिंग स्टार्ट हो जाती है। बारे बारे आइटम मग घरी लावायचं नाही का आपला मोबाईल चार्जिंग